अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक होंगे। आज हम सीखेंगे इन्फिनिक्स हॉट 11 X662 माइक और स्पीकर की वेज। तो कहाँ कहाँ से जाती हैं और कैसे हम उनको ट्रेस कर सकते हैं, आज हम ये सीखेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये नीचे इसके पॉइंट्स बताए गए हैं। स्पीकर की डाउन, स्पीकर की जितनी वेज हैं, ये एयरपीस की है, माइक की हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इसको देखना कि माइक और स्पीकर की वेज कहाँ जा रही हैं, ठीक है। जैसे कि आप ये पीली लाइन जो देख रहे हैं, ये वाली लाइन ये आपकी माइक की है। ये देखें, यहाँ से होके ऊपर जा रही है आपकी पावर आईसी में, ठीक है। यहाँ से ये सारी लाइन है, ये दो कंपोनेंट है, तीन यहाँ से होके इस रिबन से होके ये यहाँ से कंपोनेंट के साथ पावर आईसी में जा रही है, ठीक है। इसी तरह ये आपकी दोनों स्पीकर की लाइन है, ये इस तरफ जा रही हैं। ये हम जूम आउट करेंगे, देखेंगे, ये देखें, ये स्पीकर की आपकी दोनों लाइनें ये आ रही हैं आपकी यहाँ पे, ठीक है। ये दोनों आपकी इस आईसी में आ रही हैं इन कंपोनेंट से होके। अगर कोई लाइन मिस होती है तो आप इन कंपोनेंट से भी जंपर कर सकते हैं वहाँ पे, या इस आईसी से भी। ये अगर मसला आ रहा है स्पीकर का तो ये आप आईसी भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और इसी तरह एयरपीस है, एयरपीस यहाँ से ये वाली लाइन जा रही है आपकी पावर आईसी में इन दो कंपोनेंट से होके। ये देखिए, ये आईसी आ रही है, यहाँ जा रही है, ठीक है। ये इसके पॉइंट्स हैं एयरपीस के, यहाँ से होके ये यहाँ आ रहे हैं, यहाँ आईसी तक आ रहे हैं, इनके ज़रिए होके ये पूरी लाइन आप देख सकते हैं। ईज़िली आपको जंपर करने में आसानी होगी। तो अगर आपको वीडियो देखने में कोई इशू होता है तो आप कम से कम इसको रोक के आराम से जंपर कर सकते हैं। जैसा कि अभी आपको नॉर्मली नज़र आ रहा है, ये देखें, बिल्कुल इजीली आप यहाँ से जंपर कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई वीडियो में कोई तब्दीली चाहते हैं या किसी किस्म की कोई आप चाहते हैं कि कौन से मोबाइल फ़ोन की वीडियो बनाऊं, तो आप कमेंट कर सकते हैं और इंशाल्लाह आपकी जो आप कमेंट करेंगे उस वीडियो, उसके मोबाइल की वीडियो आपको इंशाल्लाह अगले दिन मिल जाएगी। तो आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। इंशाल्लाह आपको इसी तरह की सारी वीडियोस हर मोबाइल की आप तक पहुंचती रहेगी। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।